नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी विथ रईस में। दोस्तों, आज हम बीएसएससी इंटर लेवल फर्स्ट मेंस एग्जामिनेशन 2014 के एक्सपेक्टेड टाइपिंग टेस्ट डेट, एक्सपेक्टेड कट ऑफ मार्क्स टाइपिंग एंड नॉन टाइपिंग पोस्ट के रिगार्डिंग बात करने वाले हैं। दोस्तों, एक्सपेक्टेड डेट, टाइपिंग टेस्ट और एक्सपेक्टेड कट ऑफ मार्क्स जानने से पहले हम बिहार के सबसे सुस्त कमीशन द्वारा आयोजित प्रथम इंटर स्तरीय मेंस एग्जाम के ओवरव्यू को देखेंगे, क्योंकि बिहार का सबसे सुस्त कमीशन ने इस वैकेंसी का ऐसा हाल बना रखा है कि अगर इसे गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम अंकित होना चाहिए। दोस्तों, बिहार एसएससी द्वारा 2014 में 12,140 पदों के लिए वैकेंसी निकाला गया था, जिसका एडवर्टाइजमेंट नंबर 0600114 था और 1/8/2014 को यह वैकेंसी निकाला गया था। अगर प्रीलिम्स एग्ज़ाम डेट देखें तो इनका 3 बार प्रीलिम्स एग्जामिनेशन हुआ, जिसमें 2 बार क्वेश्चन आउट होने के कारण इसे रद्द करना पड़ा और फाइनली प्रीलिम्स एग्ज़ाम 8 दिसंबर 2018 और 9 दिसंबर 2018 को कंडक्ट करवाया गया। उसका रिजल्ट 2 सालों के बाद में 14 फरवरी 2020 को जारी किया गया। उसके बाद में मेंस एग्ज़ाम 25/12/2020 को आयोजित किया गया और उसका परिणाम दिनांक 25/2/2021 को प्रकाशित किया गया। अगर टोटल ड्यूरेशन अब तक देखते हैं तो लगभग 7 साल पूरे हो चुके हैं। टोटल मेंस एग्जामिनेशन का जो रिजल्ट आया उसमें 52,784 कैंडिडेट को पास करवाया गया। उसके बाद में फिजिकल टेस्ट के लिए 4900 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है, जिसमें फॉरेस्ट गार्ड में 3465, स्टेनो एएसआई में 435 और अधिनायक अनुदेशक में 610 और टाइपिस्ट एएसआई में 390 कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड किया गया है और इनको पीईटी के लिए बुलाया जाएगा। दोस्तों, आयोग ने तो फिजिकल पोस्ट के लिए कोई कटअप जारी नहीं किया गया है, लेकिन एक अनुमान के आधार पर मैं कटअप बता रहा हूँ कि इतना गया होगा। तो अगर यूआर के लिए 118 प्लस जिनके मार्क्स थे उनको इसमें सिलेक्शन हुआ है। ओबीसी का 115 से 17 के आसपास में जिनका नंबर था उनको सिलेक्शन हुआ है। ईबीसी एमबीसी को 110 से ऊपर जिनका नंबर था उनका सिलेक्शन हुआ है। एससी का 105 प्लस था उनका सिलेक्शन हुआ है और एसटी का 108 प्लस जिसका नंबर था उनका सिलेक्शन हुआ है। दोस्तों, कुछ बच्चे कह रहे थे कि कम नंबर है, जो कटअप बता रहा हूँ उससे कम नंबर है, फिर भी उनका सिलेक्शन हुआ है। लेकिन उनसे बात किया, उन्होंने बताया कि मैं नॉर्मली चेक किया था कि इतने मार्क्स आ रहे हैं, पर उसमें 5 से 7 क्वेश्चन ऐसे थे जिसे हम पूरा कन्फर्म रूप से नहीं मिला सके थे। तो इसी के कारण उनका नंबर आगे पीछे हुआ, इसी कारण उनका रिजल्ट हुआ होगा। दोस्तों, एक्सपेक्टेड कट ऑफ मार्क्स नॉन टाइपिंग के लिए अगर बात करें तो जनरल का अगर 112 या 14 प्लस माइनस 2 कर लीजिएगा, अगर आपको 112 या 14 मार्क्स आ रहे हैं तो आपको सिलेक्शन होने की संभावना है। ओबीसी के लिए आपको 110 प्लस चाहिए, ईबीसी एमबीसी के लिए 105 प्लस चाहिए और एससी के लिए 103 प्लस चाहिए। दोस्तों, इसमें प्लस माइनस 1 कर सकते हैं, क्योंकि ये एक्सपेक्टेड कटअप बता रहा हूँ, कोई फाइनली कटअप नहीं बता रहा हूँ। आगे देखते हैं कि एसटी के लिए इसमें अगर देखा जाए तो 100 प्लस होगा। एक्सपेक्टेड कट ऑफ मार्क्स ऑफ टाइपिंग पोस्ट। दोस्तों, टाइपिंग टेस्ट के लिए मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स के आधार पर ही बुलाया जाएगा। जो भी कैंडिडेट मेंस एग्जामिनेशन में क्वालिफाई हैं और वो टाइपिंग टेस्ट के लिए अपना प्रेफरेंस दिए हुए हैं तो उनको 100% टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। दोस्तों, इसका मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स था जनरल का 40%, ओबीसी का 36.5%, ईबीसी का 34%, एससी का 32%, एसटी का 32% और वुमेन का 32%। दोस्तों, बीएसएससी की दफ्तर में अप्रैल के एंड में कुछ हलचल देखने को मिली, क्योंकि अप्रैल के एंड में 3-4 पेंडिंग एग्जाम के फाइनल मेरिट लिस्ट जारी किए गए हैं। तो अनुमानता है कि अभी तो लॉकडाउन चल रहा है और अगर लॉकडाउन खुलते ही चांस है कि टाइपिंग टेस्ट के लिए शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट का लिस्ट जारी कर दिया जाएगा। दोस्तों, अब सवाल रहा कि एक्सपेक्टेड टाइपिंग डेट क्या होगा। तो दोस्तों, बता दूं कि अगर कोविड
अगर कुछ कंट्रोल हो गया और जून के फर्स्ट वीक तक अगर लॉकडाउन ख़त्म हो जाता है तो चांस है कि जून लास्ट वीक से लेकर के जुलाई फर्स्ट वीक तक आपके टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट करवा लिया जाए, क्योंकि आयोग इसकी तैयारी पूरी कर ली है। लॉकडाउन के कारण इनका डेट एक्सटेंड करना पड़ा था। तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करो। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।